ऐसे वीडियो लेने में मारना चाहिए ब्रेक। मारते बेटा तो फाइनली आकू का भी पार्सल आ गया जो कि आंटी ने भेजा है घर से। देखते इसमें क्या क्या है। एक और खुशियों का पिटारा। देखो एक्साइटमेंट, देखो लड़की की एक्साइटमेंट देखो। क्या था इसमें? पहला बात तो मेरा हाफ पैंट वेरी इम्पोर्टेंट। इसको बाद कतिवटा जीन्स मगाइस? जीन्स तो एउटा एउटै मात्रै थियो? ये पकड़ो इसको, ये फटेगा देसी स्टाइल। पूरा भीग गया ना वो। पुरा भिजेछ यो पार्सल। पानीमा भिजाएछ नि। नुन साग त कालो भएको जस्तै देखेको छ त। कालो भयो? भिजाए थियो। त इज्जत छैन। दम लगा के है सा। वुहु! ये क्या गया? तलाई बुढीले निकाल्ला है, निकाल्ला। ये बेल आई है जंगल से, बेल जंगल से स्पेशल ताजी ताजी बेल। वो चाक हाय हाय हाय। ला उ त्यो त पुरा खराब भएछ। त्यसलाई त सुकाउनु पर्छ। दुईदा होला? यसको त जंगल से ताजी ताजी बेल आई है। गुट्टी सुकाउनु पर्छ यसको। गुटी निस्किसके। यसको एरुमा फटाफट खानु पर्छ। जंगल से ताजी ये ताजी योन बेल चाक ले आ लो। गई, योन चाक। 1 रुपए की एक बेल। अच्छा 1 रुपए की एक बेल। कतिरा भने चाहिँ आन्टीले गिन्ती गर्छ? ये क्या है? 1 2 3 यो तांबा 4 शू वाला तो नहीं है? बेम्बू सूट। 7 शू वाला तो नहीं है? 9 नहीं यो बेम्बू सूट हो। 10 11 तांबा 12 13 14 15 17 18 19 20 करेक्ट। इतने से कपड़े मंगाए इसने। यही तो चाहिए था, यही तो चाहिए बाबू मिशा। ये तो स्मेल पुरा तांबा गनायाला बनाई ना गना छैन? एक जींस न्युयोर्क बनाइस ना। यस्तो रङ उडेको कपडा किन किनेको? रङ उडेको देखि पहिला त्यो उसने एक बार भी नहीं पहना, इसको देख के ऐसा लग रहा है मेरे को। भएन त्यहाँ घटिया सा कच्चा। कच्चा ला इन्सल्ट गरिदियो। कच्चा और क्या है वो कच्चा ही तो है। ला कच्चा भनेर इन्सल्टै गरिदियो। तेरो यति छ त यहाँ त तेरो सर्ट्स किन मगाएको? शॉर्ट्स आर नेवर इनफ। शॉर्ट्स पूरा जिस उस दिन जो मैंने बैग दिखाया था ना, पूरा भर भर के इसके बाद शॉर्ट्स। ला यो तो पूरा चूहाले कुतर्दैछ। यो त पुरा चुहाले कुतर्दिएको रहेछ। ला खत्तम। ए मेरो टोन जीन्स के को टोन जीन्स? चुहाले कुत्रे रहेछ पुरा। ये मेरो शर्ट हो। अब हेर त यत्रो कपडा मगाइछ यसले यहाँ भइ पनि। ओए होए यो चाहिँ कहाँ लान्छ? क्रिएट योर ओन स्टोरी अरे। कहाँ लान्छस् यो चाहिँ? ये मेरो टी शर्ट हो, ये मेरो वेस्ट हो। यो के पठायो? अनि सब मेरो त हेर त। बस मलाई अब केही चाहिएन। हो गया। जिन्स त कस्तो कलर उडेको रहेछ जिन्स। यो फेडेड जिन्स हो नि त। ए प्रभु, पुरा छपडी जिन्स रहेछ नि त। छपडीहरूले यस्तै लगान्छ त्यो। ट्याग पनि निकालेको छैन। कतिमा लिस? यति त परेन होला है। 3700 परेन, डिस्काउन्ट पर्यो होला। कसको जिन्स हो यो? ओन्ली के लेखेको थियो? ओन्ली कुन ब्रान्ड हो? मलाई वेडोमोडा। जारा भन्दा माथि हो। वेडोमोडा। हम ठहरे अमीर लोग। बस 37 को जीन्स 3700 को जीन्स लगानु भन्दा त 200 रुपैयाँ। 200 मा त अहिले ओन्ली को जीन्स पाइस 200 मा। टोपीले केही काम ढङ्गले गर्दैन है। नराम भनेको चाहिँ राखिदिन्छ।
राख भनेपछि राख्दैन। तांबा मजाले गनाए, इसलिए ओडोनिल सड़े हुए का भी स्मेल चला जाए। थोड़ा मारो। तांबा किन यस्तो गनाएको? अनि तामा गनान त झन्डै बुढीको तामा हो। पुरा त्यो कोकी उडीहरू छ नि नागा उडी। उतातिर यो बजार बोर्डतिर। ओडोनिल पनि फेल भयो। मजाले प्याक गर्दैछ त। भाइले होला यो भाइको काम हो। उठेको निकै त भोलि बनाएर खाइहाल्छ। के बिना गाडीको? बिना गाडी? गाडी छैन? भोलि के हो? किन्दा यस्तो कहाँ हो? फ्रेस थियो नि। त्यही त प्याक हुने समाचार। 20 वटा भनेको 20 वटै छ। छैन। पता चल्यो हामी जस्तै लोन्चाक लभरले निकाल्यो नि बिचमा। यिनीहरूलाई पनि प्लास्टिकमा ऱ्याप गरेर भेजेको भए त हुन्न, खराब हुन्न थियो। केमा? त्यसलाई? यो आमामामा के हो यो त? पुरा अलीबाबाको गुफाबाट तिजोरी निकालेको जस्तो नि। यो ठुलो वाला तामा हो। नागाहरूको होला पक्का। ठुलो सानो पनि हुन्छ? ठुलो सानो हुन्छ त। म त फर्स्ट टाइम हेर्छु। भोक लाग्यो होला है? सुँगुरको याद हे त्यत्रो कपडा यहाँ कपडा छ, यत्रो कपडा। यो बेकार मैले कपडा मगाएको नि। यो कहाँ बेकारमा हो? सब त्यो एउटा जिन्स मात्रै लगाउँदा भयो, जिन्स मात्रै पठाइदिँदा हुन्थ्यो। आन्टीले पनि यसको सर्ट्स देखेको छैन आन्टीले, कति छ। छैन। के रे यहाँ सकल देखा त? छैन। फेरि भन् त। छैन? साँच्ची छैन? गिन्ती गर्ने अहिले बसेर कतिवटा सर्ट्स छ? 20 वटा पनि छैन। 20 वाला। सो ये सब आया है आकू के घर से, बेम्बू सूट, स्टिंकी बीन्स और इसके कुछ कपड़े। तो हमारा चिकन तंदूरी जो है वो अभी बन रहा है। इस बार हमने पूरा बड़ा चिकन लिया है, अक्खा मतलब होल चिकन लिया हुआ है। तो ये बन रहा है, इतना मस्त जूसी दिख रहा है। इसको और थोड़ा पकाएंगे। पाके से न रहा? अलिकति सारो छ। हल्का सा उसका पीस काट के निकाल दो। सॉफ्ट नहीं है इसलिए। अगर काट देना बीच में से कुछ पार्ट। ये हड्डी है। खाओ। हड्डी है। तुमको मैं हड्डी खिला के क्यों है? अगर मैंने तुमको हड्डी खाना नहीं सिखाया जब तक मैं इधर हूँ, नाम बदल देना मेरा तुम। ये बार क्यों जूसी हुआ बोलो तुम लोग? बन गया। इस बार नींबू भी है और मैरिनेट अच्छे से हुआ। मैरिनेट करने में टाइम लिया हमने, अच्छा इसलिए जूसी हुआ मेन। क्या हूँ? मेरी तो कोई इज्जत ही नहीं है। क्या हूँ? अच्छा करने वाले ने भी अच्छे से किया इसलिए। ऐसा बोलो। करने पहले भी करने वाली ने अच्छा ये बार जूस इतना क्यों निकल रहा है? क्योंकि मैंने इसमें भर भर के तेल डाला है मैरिनेशन पे, तो हो रहा है। तेल भी लगता है, उस दिन हमने नहीं डाला। हाँ, तेल मैंने बहुत अच्छे से डाल दिया था। सो हमने फिर से इसमें बटर लगा के, बटर से कोट करके इसको और 10 मिनट के लिए घुमा रहे हैं। ये रखा है हमने 180 डिग्री में और 10 मिनट के रखा है। एंड हमने ऊपर का ही रोड ऑन किया था, नीचे का रोड ऑन नहीं किया है। काफ़ी जूसी और अच्छा लग रहा है देखने में। सो देखते हैं कैसे होगा। टेस्ट अच्छा होना चाहिए। लास्ट टाइम थोड़ा सा हमसे गलती हो गई थी, इसलिए इस बार हमने बहुत प्रिकॉशन लेके बनाया है ये। सो लेट्स होप कि ये अच्छा बने, अच्छा बने। तुम लोग
तो ये हमारा रोस्टेड चिकन हो गया। इस बार बहुत अच्छे से बना है, बहुत मस्त से बना है, काफ़ी जूसी लग रहा है। मुंह पे पानी बहुत मुंह में ऐसे पानी आ रही है मेरी। एंड ये ना चिकन भी बहुत अच्छे से पक गया एंड अंदर से भी बहुत अच्छे से जूसी लग रहा है हमारा ये चिकन। सो होल्डर यहाँ पे नहीं है यहाँ पर। इधर पकड़ना। देखा ना, ये देखो हमारा अक्खा चिकन, हमारा अक्खा चिकन देखो। ओ माय गॉड, बहुत जूसी लग रहा है, बहुत ही जूसी, बहुत टेम्पटिंग। अभी ये हमने इसलिए रस्सी बांधा था क्योंकि इसके जो विंग्स है वो ये ना हो जाए, क्या बोलते हैं उसको, फेल ना जाए। क्योंकि वो जब हम लोग रोस्ट कर रहे थे ना, तो वो विंग्स जो है वो ऊपर वाले छत्ते पे लग रहा था जो ओवन का, तो उस वजह से इसलिए बांधा था हमने। ओटीजी ना बहुत छोटा है। सो और